बोलते नहीं कोई बात नहीं, अब तेरे को बोल दिया ना, कल से तू वहीं पे लगी। ठीक है। बंदे आ रहे हैं सुबह, मैंने बोल दिया। हाँ, बंदे और आ रहे हैं। ठीक है, कोई बात नाम भी नहीं। भेज रहे थे हाँ, एक फोन। साइड से, पर हाँ, टेम्परेरी कल फोन। या परसों के लिए, 1-2 दिन के लिए। हाँ, फोन मैं किया था कि 2 बंदे चाहिए सर। उधर कोई दिक्कत नहीं देखा सर। वो मैंने तो 3-4 के लिए बोला, 3-4 में तो सामान ज़्यादा है। चलिए भेज देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे भी लग जाएंगे अगर चंदन को भी बोला, तो नाम भी कोई बोल दिया। आदमी थोड़ा मांगे अगर यहाँ कमीशन हुआ ना तो सर दिक्कत होगी, बंदे कम रहेंगे तो। नहीं, मैं वैसे भी उनसे बात करूँगा, तो हाँ, जब तक हमारी होगी 1-2 बंदे और। परेशानी ऐसा सामान तो फिक्स करा, 2 आदमी में और थोड़े दिन के लिए रखता हूँ।